So hello everyone, welcome to our Environment the Hindu news coverage session, May part 4, 2020. So today we are going to discuss all the environment related current affairs news from the 24th of May to the 31st of the May. And you can also download the lecture PPT from the following Telegram channel, that is Simplify IS. So you will get all the PPTs. Okay, so let's start with the first news, that is Royal Bengal Tiger found dead in Nallamalla. But no part were missing at the carcass in intact. So we suspect that the tiger died due to the aging. So normal is aging ki wajah se death hui hai, not because of the poaching. So general fir hum isko geographical angle se hi study karenge. So that is Nallamalla exactly kahan pe location. To wo ek pehle hum discuss karenge and exactly kaun se tiger reserve isme included hai. So wo ek important part hoga. So Nallamalla actually it is the part of the Eastern Ghat. Okay. Then next is the important thing, exactly it is the parallel to the Coromandel coast and Nallamalla exactly kaun se river ke in between aata hai. So north mein iske agar aap dekho de Krishna river hai and south mein Pener river hai. Okay, so that is the most important thing which is parallel to the Coromandel coast, then north mein Krishna river and south mein Pener river, and it is the part of the Eastern Ghat. Okay, and Andhra Pradesh and Telangana, ये दोनों स्टेट में बिलोंग करता है Nallamalla हिल्स. ओके, या वी कैन से द Nallamalla फॉरेस्ट. सो एक अनदर न्यूज है कि इन सेपरेट इंसिडेंट अ स्पॉटेड डियर वाज रिपोर्टेड किल्ड बाय सम मिस्क्रिएंट्स अंडर द मेलवरम रेंज इन कृष्णा डिस्ट्रिक्ट. ओके, सो कृष्णा डिस्ट्रिक्ट में एक पोचिंग रिपोर्ट हुआ है, दैट इज ऑफ द डियर. ओके, सो स्पॉटेड डियर का एक पोस्टिंग रिपोर्ट हुआ है, सॉरी. सो इट इज द केस अंडर द वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंडर ये रिपोर्ट हुआ है. ओके, सो दैट इज द डिफरेंट थिंग. सो नागार्जुन सागर श्री शैलम टाइगर रिजर्व, ये Nallamalla हिल्स का अगर टाइगर रिजर्व देखोगे तो इट इज द NSTR, नागार्जुन सागर श्री शैलम टाइगर रिजर्व, एंड इट इज द लार्जेस्ट टाइगर रिजर्व इन इंडिया आउट ऑफ 50 टाइगर रिजर्व. ओके, तो इंडिया में टोटल 50 टाइगर प्रोजेक्ट है या टाइगर रिजर्व है, तो उसमें ये ऑलरेडी आपको यहाँ पे लिस्ट प्रोवाइड किया है एंटायर मैपिंग के थ्रू. तो Nallamalla सॉरी नागार्जुन सागर श्री शैलम टाइगर रिजर्व में टोटल कितने सॉरी ओवरऑल एरिया वाइज अगर देखोगे आप तो लार्जेस्ट टाइगर रिजर्व यहाँ पे आपको दिखेगा. ओके, सो एग्जैक्टली ये मल्टीपर्पज रिजर्व भी है, श्री शैलम एंड नागार्जुन सागर आर लोकेटेड इन द रिजर्व. तो मल्टीपर्पज डैम्स या प्रोजेक्ट्स भी हम बोल सकते हैं श्री शैलम एंड नागार्जुन सागर. सो कृष्णा रिवर एक इम्पॉर्टेंट होगी, यहाँ से फ्लो होती है, एंड अदर इकोलॉजिकल इम्पॉर्टेंस इसका ये होगा कि सम ऑफ द फौना स्पीसीज भी यहाँ पे मिलता है. सो दैट इज द बंगाल टाइगर तो हमने देखा ही है बिकॉज टाइगर रिजर्व यहाँ पे, तो अदर भी है, रस्टी स्पॉटेड कैट भी यहाँ पे मिलता है, देन पैंगोलिन भी है, मगर, क्रोकोडाइल, इंडियन रॉक पाइथन भी यहाँ पे, एंड सम ऑफ द लियोपर्ड्स भी आपको यहाँ पे दिखेंगे. ठीक है, सो द इम्पॉर्टेंट फ्रॉम दीज न्यूज इज that is the Nallamalla, it is the part of the Nallamalla hills, it is the part of the Eastern Ghat. Then second, exactly is the location north mein Krishna river hai, south mein Pener river inke beech mein aa gayi hai, and iska north south alignment hai. Then uske baad ye east coast ko parallel hai, means Coromandel coast ko parallel hai, and Coromandel coast generally start hoti hai, dekho yahan se Tamil Nadu mein south se start hogi toward the Krishna river tak ye belong karti hai. उसके बाद आंध्र के हाफ ऑफ द कोस्ट आंध्र कोस्ट ही कहा जाता है, देन ओरिसा आता है, उत्कल कोस्ट कहा जाता है, देन वेस्ट बंगाल में जनरली हम सुंदरबन इसको जनरली नोन है. ठीक है, सुंदरबन कोस्ट. ओके, सो ये NSTR एक इंपॉर्टेंट होगा, सो प्लीज रीड अबाउट द NSTR, नागार्जुन सागर श्री शैलम टाइगर रिजर्व, विच इज द लार्जेस्ट टाइगर रिजर्व इन इंडिया. ओके, सो कुछ क्वेश्चन है, देखो यहाँ पे Nallamalla हिल्स आर स्प्रेड ओवर द स्टेट ऑफ तेलंगाना एंड आंध्र प्रदेश, यस इट इज राइट. Then Nallamalla hills run in nearly north-south alignment. Yes, it is also right because it is parallel to the Coromandel coast. It is the east coast and exactly ye kiske between aata hai, Krishna and Pener river. So C means both is right. Okay. So next news is the new plant species found in the Western Ghat. So Western Ghat mein jo evergreen forest area hai, to wahan pe new plant species mili hai. Kerala and Tamil Nadu mein ye dikh raha hai aapko. So that is the fruit of Eugenia species. So Eugenia species mein ये कुछ थ्री वराइटीज है इसके, तो वो फाइंड आउट हुए रिसेंटली, एंड इट इज अ एडिबल. ठीक है, इसके फ्रूट्स कैसे होते हैं, एडिबल फ्रूट्स है, मींस ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पैलेटेबिलिटी इसमें है. तो पैलेटेबल मींस क्या होता है, विच कैन सर्व इन अवर पैलेट और वी कैन से द प्लेट. ओके, और टेस्ट और वी कैन ईट इट, सो दैट इज नोन एज द पैलेटेबिलिटी. ओके, सो ये तीन इसके स्पीसीज है, तो उतना याद रखना है आपको, दैट इज Eugenia स्पैरोस कार्पा, देन गोनी Thamelus sericus
देन उसके बाद मेमिक्लॉन नर्वोसम, ठीक है। तो ये तीन स्पीसीज यहाँ पे फाइंड आउट हुए। सो बस उतना याद रखना है, बाकी इसमें कुछ इतना एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन नहीं होगी। नेक्स्ट न्यूज इज जयराम रमेश फ्लीज नॉट फॉर द प्रोजेक्ट इन सेंसिटिव एरिया। तो उसके रिगार्डिंग ये न्यूज थी, मीन्स थोड़ा क्रिटिसिज्म हुआ था कि जो भी इको सेंसिटिव एरियाज होते हैं तो वहां पे बहुत सारे कुछ क्लियरेंस मिले कुछ प्रोजेक्ट्स को, तो उसके रिगार्डिंग ये न्यूज है। सो हम डिस्कस करेंगे इको सेंसिटिव जोन्स क्या होते हैं और वी कैन से इकोलॉजिकल फ्रैगल एरियाज। तो इसका ही एक नाम है, इको सेंसिटिव जोन को ही हम इकोलॉजिकल फ्रैगल एरियाज होते हैं। सो द एरियाज विद इन 10 किलोमीटर अराउंड द प्रोटेक्टेड एरियाज नेशनल पार्क एंड वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज। तो जो एरियाज है विच आर हाईली प्रोटेक्टेड, तो उसके सराउंडिंग में जो 10 किलोमीटर एरियाज हो गए तो वहां पे हम क्या करते हैं कि एक्स्ट्रा वहां पे प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं, बिकॉज समटाइम्स यहाँ पे जो प्रोटेक्टेड एरियाज है मीन्स नेशनल पार्क वाइल्ड लाइफ सेंचुरी थे, इनके हैबिटेट समटाइम्स एक्सटेंड होते हैं अदर जो उनके हैबिटेट है या फिर बियॉन्ड दिस प्रोटेक्टेड एरिया एक्सटेंड होते हैं, तो वो एरिया भी कभी कभी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो उनको भी प्रोटेक्ट करना यहाँ पे जरूरी होता है, ठीक है। सो ESZ ये नोटिफाई कौन करता है, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज, एंड कौन सा एक्ट के अंडर होगा, दैट इज एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट। तो ये 10 किलोमीटर अराउंड द प्रोटेक्टेड एरिया ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होगा, सो प्लीज रिवाइज दैट टॉपिक्स। So the purpose of declaring ESZ is to create the, some kind of shock absorber to protected areas by regulating and managing the activities around such areas. So जो भी ये 10 किलोमीटर के एरियाज होंगे तो वहां पे डिफरेंट एक्टिविटी मैनेज करना ये इसका पर्पज होगा, ओके। सो इट इज अ शॉक एब्जॉर्बर, सो दे ऑल्सो एक्ट एज अ ट्रांजिशन जोन फ्रॉम हाई एरियाज ऑफ हाई प्रोटेक्शन, मीन्स हाई प्रोटेक्शन कहाँ पे, प्रोटेक्टेड एरियाज नेशनल पार्क एंड सेंचुरी, टू द एरियाज इन्वॉल्विंग लेटर प्रोटेक्शन। सो इसके सराउंडिंग में जो एरियाज है तो वो लेसर प्रोटेक्शन हो गए, तो वो एरियाज में आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना है। सो दैट इज सैक्रेड फॉरेस्ट हो सकता है या फिर सम ऑफ द ब्रीडिंग हैबिटेट हो सकते हैं, तो वो इसके पार्ट हो गए, ओके। सो इसका मेन फीचर्स हो गए कि लार्जली इररिप्लेसेबल हो गए इफ डिस्ट्रॉयड, हाई वैल्यू टू ह्यूमन सोसाइटीज हो गए, मेंटेन द इकोलॉजिकल स्टेबिलिटी ऑफ दैट एरिया एंड कंजर्व बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी। सो दीज आर द सम फीचर्स ऑफ द इको सेंसिटिव एरियाज। तो यहाँ पे देखो मल्टीपल एक्टिविटीज सम अलाउ होती है या सम आर प्रोहिबिटेड। सो प्रोहिबिटेड में देखो कमर्शियल माइनिंग यहाँ पे नहीं कर सकते, देन इंडस्ट्रियल पोल्यूशन जिससे होगा तो वो एक्टिविटीज यहाँ पे नहीं होगी, देन मेजर हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट नहीं हम कंस्ट्रक्ट कर सकते, देन कमर्शियल यूज ऑफ वुड, देन टूरिज्म एक्टिविटीज लाइक हॉट एयर बलून ओवर द नेशनल पार्क। सो ये यहाँ पे क्या है कि अलाउ नहीं होगा, ठीक है। सो दैट इज प्रोहिबिटेड एक्टिविटीज। सम रेगुलेटेड एक्टिविटीज मीन्स कंट्रोल रख के उस पे क्या है, सम रेगुलेटेड एक्टिविटीज यहाँ पे अलाउ किया जा सकता है। सो दैट इज इलेक्ट्रिक केबल्स या ड्रास्टिक चेंज इन एग्रीकल्चर सिस्टम, सो हेवी टेक्नोलॉजीज एडॉप्शन होगा, पेस्टिसाइड्स वाइडनिंग, तो ये थोड़ा सा रेगुलेटिंग मोड पे एक्टिवेट किया जा सकता है। एंड परमिटेड एक्टिविटीज कौन सी होगी, तो ऑनगोइंग एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर प्रैक्टिसेस, रेन वाटर हार्वेस्टिंग, ऑर्गेनिक फार्मिंग, यूज ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस, ठीक है। तो अडॉप्शन ऑफ ग्रीन टेक्नोलॉजीज, तो ये एक्टिविटीज यहाँ पे परमिटेड होगी ESZ में। सो ये इंडिया के कुछ सम ऑफ द ESZ है, वैसे तो बहुत सारे ESZ एरियाज होते हैं। सो देखो यहाँ पे सुल्तानपुर नेशनल पार्क है, नेशनल बर्ड सेंचुरी सॉरी हरियाणा में, उसको उसके सराउंडिंग एरियाज कुछ इको सेंसिटिव जोन है, देन उसके बाद सुंदरबन का एरिया कुछ इको सेंसिटिव जोन में आता है, देन वेस्टर्न घाट का कुछ एरिया हो गए, देन पुलिकत बर्ड सेंचुरी होगी, देन कर्नाला बर्ड सेंचुरी मुंबई, देन बांदीपुर नेशनल पार्क ये बहुत इंपॉर्टेंट है जहाँ पे ईस्टर्न घाट एंड वेस्टर्न घाट मर्ज होते हैं इन नीलगिरी हिल्स, तो ये बांदीपुर का लोकेशन है, तो ये भी का यहाँ पे सम ऑफ द इको सेंसिटिव जोन्स है। अदर भी यहाँ पे कुछ दिबांग वैलीज, देहिंग पथ का एलिफेंट रिजर्व, ये जो करंट में डिस्कशन में है, तो वो भी उनको भी सम ऑफ द एरियाज इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरियाज में आते हैं, देन गिर नेशनल पार्क एंड भगवान महावीर, तो ये सब करंट न्यूज में है, तो प्लीज गो थ्रू दिस ऑल बिकॉज वी ऑलरेडी कवर दीज इकोलॉजिकल और द news related to these ecological sensitive zones we already covered in previous some lectures, okay. So next news is milestone in building Chandradham tunnel, okay. So Chardham highway project, big milestone achieved by the BRO means Border Road Organization, builds the tunnel below the Chamba town. So Chamba town ke under ye tunnel kuch create hua hai, that is connecting to the Rishikesh and Dharasu jo national highway 94 ka part hai, to ये चंबा टाउन के अंडर ये कुछ टनल कंस्ट्रक्ट किया है, एंड दैट इज अ 450 मीटर टनल, ठीक है। सो ये 450 मीटर का टनल जो कि बहुत ही हार्ड था क्रिएट करना, बिकॉज सॉइल इसका स्टाटा देखोगे तो आपका सेडिमेंटरी टाइप ऑफ सॉइल है, देन वाटर सीपेज यहाँ पे कंटिन्यूस होता है,
देन अगेन हेवी बिल्ट अप एरिया ऑन टॉप इसके था, तो चांसेस ऑफ सिंकिंग ऑफ हाउसेस एक्सेट्रा, लैंड एक्विजिशन इश्यू एंड इवन दो लॉकडाउन कंडीशन है, तो ये सब एडवर्स चैलेंजिंग टास्क थे, तो तभी भी ये उनके टारगेट से पहले 3 महीने पहले ही कंप्लीट हुआ है. सो दैट इज द इम्पॉर्टेंट थिंग. सो चंबा, जस्ट रिमेम्बर चंबा टनल, ये इम्पोर्टेंट होगा अंडर द चारधाम परियोजना. तो चारधाम परियोजना एग्जैक्टली क्या है वो देखते हैं हम. सो इसका बेनिफिट क्या होगा, देखो ऋषिकेश धरासू गंगोत्री रोड इन उत्तराखंड हैज वेरी सिग्निफिकेंट रोल फ्रॉम सोशियो इकोनॉमिक एंड रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू, बिकॉज इट इज गोइंग टू कनेक्ट डिफरेंट चारधाम्स, मीन्स छोटा चारधाम्स ऑफ द उत्तराखंड, मीन्स गंगोत्री, यमुनोत्री, बद्रीनाथ, केदारनाथ, इनको वो कनेक्ट करने वाला है. सो अभी तो रिसेंटली जो चंबा टनल क्रिएट हुआ है, तो उसका बेनिफिट ये है कि ऑलमोस्ट देखो 1 किलोमीटर से ये डिस्टेंस कम हुआ है. एंड सेकेंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट कि टाइम भी, अगर जिसको 30 मिनट लग रहा था पहले जो टाइम कवर करने के लिए, अभी वो 10 मिनट ही लगने वाला है. सो ये BRO ने कंस्ट्रक्ट किया है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन. सो उनकी एक टीम है या फिर उनका जो प्रोजेक्ट है, तो उसके उसका नाम है दैट इज टीम शिवालिक. ओके, तो टीम शिवालिक ने ये कम्प्लीट किया एंड इसके नाम भी, ये प्रोजेक्ट को नाम दिया जाएगा बाद में, दैट इज शिवालिक. ओके, सो ये जो टनल क्रिएट हुआ है, सो द कंस्ट्रक्शन इज ऑफ द ऑस्ट्रियन टेक्नोलॉजी, तो ऑस्ट्रियन टेक्नोलॉजी के थ्रू ये कंप्लीट हुआ है. सो एग्जैक्टली इसका इनॉग्रेशन वगैरह अक्टूबर 2020 इज एक्सपेक्टेड. सो ये एक इम्पोर्टेंट होगा. एंड उसके बाद और अगर हम देखेंगे तो एग्जैक्टली BRO क्या है, तो बॉर्डर ऑर्गेनाइजेशन डायरेक्टली मिनिस्टर ऑफ डिफेंस के अंडर आता है. एंड 1960 में इसका फॉर्मेशन हुआ था. इसका लोगो भी इम्पोर्टेंट है या थीम इम्पोर्टेंट है, दैट इज एवरीथिंग इज अचीवेबल थ्रू हार्डवर्क. मीन्स वेरी, अगर बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन मीन्स जितने भी हमारे कोस्टल, सॉरी कोस्टल नहीं, बॉर्डर एरियाज हो गए, तो वहां पे हिमालय के रीजन्स में जो भी माउंटेनियस रीजन है, तो वहां पे रोड बनाना बहुत ही मुश्किल टास्क होता है. सो वो टास्क भी मतलब कंप्लीट करना है कि जहाँ पे मीन्स ट्रांसपोर्टेशन ये बड़ा चैलेंज होता है, तो वहां पे रोड कंस्ट्रक्ट करना ये बड़ा चैलेंज होता है, उससे भी बड़ा चैलेंज होगा. सो बट स्टिल इट इज अचीवेबल थ्रू द हार्ड वर्क. सो दैट इज द एग्जैक्टली मतलब उसके लोगों का मीनिंग होगा. सो ये सर्व कौन से एरिया में करते हैं बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, दैट इज 21 state and 1 UT, मीन्स अंडमान निकोबार. एंड नेक्स्ट अदर कंट्रीज को भी हम सर्व करते कुछ प्रोजेक्ट्स, दैट इज अफगानिस्तान है, भूटान है, म्यांमार एंड श्रीलंका. तो ये नेबरिंग कंट्रीज को भी हम यहाँ पे कुछ रोड या फिर प्रोजेक्ट्स वहाँ पे कंप्लीट किए BRO ने. तो ये डायरेक्टली इसकी पैरेंट ऑर्गेनाइजेशन मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है. तो टोटल ऐसे अभी तक 18 projects उन्होंने कम्प्लीट किए, दैट इज अरुणाको होगा, बीकान होगा, देन ब्रह्मक होगा, चेतक, दीपक, दंतक, ऐसे कुछ यहाँ पे कंप्लीट किए. एंड सबसे चैलेंजिंग अगर इसमें देखा जाए तो लद्दाख के कुछ रोड्स है, लेह लद्दाख के रोड्स, दैट इज कवर्ड अंडर द हिमांग प्रोजेक्ट, हिमांग. ओके, नॉर्थ ईस्ट में अगर देखोगे तो प्रोजेक्ट वर्तक है. तो देखो इसका टेंटेटिव कुछ आपको यहाँ पे आइडिया मिल जाएगा कि हिमांग, देखो यहाँ पे लेह में कुछ रोड कंप्लीशन या प्रोजेक्ट हुआ है, तो हिमांग था, देन विजयक मीन्स कारगिल के रोड है तो विजयक है, देन बीकन है तो श्रीनगर है, तो ऐसे चेतक है तो बीकानेर में कुछ कंप्लीट हुए थे प्रोजेक्ट्स वगैरह. तो ये सिमिलरली आपको यहाँ पे एंटायर प्रोजेक्ट्स की लिस्ट यहाँ पे प्रोवाइड किए, तो आपको बस ये पढ़ना है. ठीक है, तो अभी के लिए याद रखना है कि चंबा टाउन का जो कंप्लीशन हुआ है प्रोजेक्ट, तो इट इज अंडर द शिवालिक. ओके, सो जस्ट रिमेम्बर दैट. सो चंद्रधाम हाईवे प्रोजेक्ट एग्जैक्टली क्या है कि 2016 में इसका इनॉग्रेशन हुआ था या स्टार्ट हुआ था. टोटल 12,000 crore का ये प्रोजेक्ट है. एंड इनका पर्पज ये है कि जो यहाँ पे पिलग्रिमेज साइट से या फिर छोटा चारधाम से, जिसको हम यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ एंड बद्रीनाथ, ऐसे 4 locations जो 4 pilgrimage साइट है उत्तराखंड में, तो इनकी कनेक्टिविटी इंक्रीज करना. ठीक है, यहाँ पे 2 lanes के रोड्स बनाने हैं हमको. ठीक है, तो वो ये सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है इसका, दैट इज 2 lane इन ईच डिरेक्शन एक्सप्रेस नेशनल हाईवे विद द मिनिमम विड्थ ऑफ 10 meters इन द स्टेट ऑफ उत्तराखंड. ओके, सो ये सब उसके कुछ कनेक्टिंग पॉइंट्स है, दैट इज उत्तराखंड में अगर देखोगे बद्रीनाथ, केदारनाथ, चंपावत, पित्तौगढ़, देन गंगोत्री, यमुनोत्री, तो ऐसे कुछ 900 किलोमीटर का एक कंप्लीट प्रोजेक्ट होगा. इसका इनॉग्रेशन हुआ था 2016 में डायरेक्टली बाय द PM नरेंद्र मोदी इन देहरादून, इसका इनॉग्रेशन हुआ था. एंड उसके बाद इसका कुछ कंप्लीशन एक्सपेक्टेड है कि 21-22 तक हो जाएगा. ओके, सो इसका टोटल अगर आप देखोगे तो कौन सी मिनिस्ट्रीज या फिर कौन से डिपार्टमेंट्स इसमें एग्जीक्यूटिव एजेंसीज होगी, तो मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट या फिर हम बोल सकते हैं उत्तराखंड स्टेट पर PWD होगा, देन BRO मींस मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस इनमें इन्वॉल्व्ड है, देन नेशनल हाईवे एंड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड NHIDCL, तो ये भी इसमें इन्वॉल्व है. तो दे आर कलेक्टिवली गोइंग टू इम्प्लीमेंट या एग्जीक्यूट दिस प्रोजेक्ट. ओके, सो दैट इज चारधाम हाईवे प्रोजेक्ट. सो इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट.
ओके सो यहाँ पे कुछ टेंटेटिव आपको मैप दिया है कि कौन से एरियाज यहाँ पे कनेक्ट होने वाले हैं. सो एग्जैक्टली डिफरेंस क्या है कि चारधाम एंड एग्जैक्टली ओरिजिनल चारधाम से तो चारधाम छोटा चारधाम मीन्स क्या है कि उत्तराखंड के जो पिलग्रिमेज साइट्स है तो उनको हम छोटा चारधाम बोलते हैं. मीन्स बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री एंड यमुनोत्री. सो बद्रीनाथ मीन्स विष्णु को हम वर्शिप करते हैं, केदारनाथ शिवा, सो सिमिलरली गंगा एंड यमुना. ठीक है, तो ये से वर्शिप प्लेसेस है. सो वो आते हैं छोटा चारधाम. बट एक्चुअली छोटा ओरिजिनल चारधाम्स में अगर आप देखोगे तो वैसे बद्रीनाथ एक आएगा उत्तराखंड में, देन उसके बाद द्वारका आता है इन गुजरात, देन रामेश्वरम इन तमिलनाडु एंड जगन्नाथपुरी इन ओडिशा. ठीक है, तो ये एक्चुअल ओरिजिनल चारधाम से. ओके सो नेक्स्ट न्यूज इज पंचेश्वरम मल्टीपर्पज हाइडल प्रोजेक्ट. सो ये रिसेंटली बहुत ही न्यूज में एंड उसके रिलेटेड हम एक अलग से कुछ वीडियो अपलोड करने वाले रिगार्डिंग द इंडिया नेपाल कालापानी इशू. सो वो हम बाद में डिस्कस करेंगे. बट अभी रिसेंटली एक न्यूज है कि 8th एडिशन में जो काली रिवर यहाँ पे शो किया था 8th एडिशन में इंडिया के जो मैप्स है या पॉलिटिकल मैप है, बट न्यू एक पॉलिटिकल मैप हमने 9th एडिशन क्रिएट किया है आफ्टर 2019 जब हमारा जो जम्मू कश्मीर स्टेट है तो उसको हमने अभी यूटी डिक्लेयर किया है. तो उसके बाद ये 9th एडिशन अपडेट हुआ तो उसमें हमने काली रिवर शो नहीं किया है. तो व्हाट इज द कंसर्न एग्जैक्टली? बट देखो, काली रिवर या महाकाली रिवर ये एक्चुअली क्या है कि नेपाल की एक इम्पॉर्टेंट रिवर है जो कि नेपाल से फ्लो होती है. एक नेपाल की एक इम्पॉर्टेंट रिवर होगी और वो उसको वर्शिप करते हैं, दैट इज द महाकाली रिवर. तो उसको हमने यहाँ पे मेंशन नहीं किया है. तो मे बी ये एक इशू हो सकता है कि however on November 8th the 9th edition was issued and the delineation remained identical but the name Kali river has been removed. ठीक है, so ये important है. so predictably this led to the stronger protest with the Nepal invoking foreign secretary level talks to resolve issue. ठीक है, तो ये एक issue हो सकता है. so महाकाली treaty related यहाँ पे आपको कुछ provide किया है. then most important की इसका confluence महाकाली and Sarchu river का क्या होगा etc. वो हम बाद में देखेंगे. बट अभी फिलहाल इतना इशू याद रखो कि 8th एडिशन में नेम मेंशन था बट अभी वो मेंशन नहीं है. ठीक है, तो एग्जैक्टली हम थोड़ा सा ज्योग्राफिकल पर्सपेक्टिव से देखते हैं. सो एग्जैक्टली शारदा, काली, महाकाली रिवर ये सब इसके सिमिलर नेम्स है. तो शारदा ऑल्सो कॉल्ड एज काली रिवर एंड महाकाली रिवर एंड इट ओरिजिनेट इन कालापानी जो भी अभी डिस्प्यूटेड पार्ट है. सो वहां पे इसका ओरिजिन है, दैट इज कालापानी इन द हिमालय. सो डिस्ट्रिक्ट आएगा पित्तौड़गढ़ उत्तराखंड. तो उत्तराखंड में इसका ओरिजिन होता है. बाद में ये लिपुलेख पास के पास फ्लो होती है, देन उसके बाद लिपुलेख के बाद ये नेपाल में एंटर करते हैं, नेपाल से फिर एंटर करती है यूपी में. ठीक है, तो यूपी में ये एंटर करने के बाद इसको जनरली हम शारदा वगैरह बोलते हैं. एंड उसके बाद ये मर्ज होती है किसके साथ? घाघरा के साथ, जो कि घाघरा किसकी ट्रिब्यूटरी है? गंगा की ट्रिब्यूटरी है. तो जस्ट रिमेम्बर इसका माउथ कहाँ पे होगा फिर, ये रिवर का माउथ कहाँ पे? माउथ मीन जहाँ पे रिवर जाके मर्ज होती है, तो इसका माउथ होगा घाघरा रिवर. सो फिलहाल हम उतना देखते हैं, फिर घाघरा रिवर इन डिटेल आगे की नेक्स्ट स्लाइड में हम देखेंगे. ठीक है, सो जस्ट रिमेम्बर इसका सोर्स कहाँ पे? कालापानी, पित्तौड़गढ़ डिस्ट्रिक्ट इन उत्तराखंड. ओके, सो घाघरा रिवर इट इज द ट्रिब्यूटरी ऑफ द गैंजेस, तो वो हम आगे देखेंगे. देन उसके बाद आफ्टर द ब्रह्मदेव मंडी नियर तनकापुर इट एंटर्स द तराई प्लेन्स एंड इट कॉल्ड एज शारदा रिवर. जब ये तराई पार्ट में मीन्स जैसे शिवालिक ये छोड़ देती है नेपाल के पास, तो इसका हम जनरली क्या बोलते हैं? शारदा रिवर. ओके, सो इसको एंशियंटली सरस्वती भी बोला जाता था. सो जस्ट रिमेम्बर दैट इसको सरस्वती भी बोलते थे. तो इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज यहाँ पे दी है, तो प्लीज गो थ्रू दिस ट्रिब्यूटरीज. ओके, तो इसकी एक्जैक्टली लेंथ अगर देखोगे तो 350 किलोमीटर आती है एंड इसका सोर्स हमने देखा ऑलरेडी उत्तराखंड, बाद में यूपी में फ्लो होती है एंड इन बिटवीन वो नेपाल में भी फ्लो होती है. ठीक है, सो वॉट वेयर इज द घाघरा रिवर? तो घाघरा ऑल्सो नोन एज द कर्नाली रिवर. तो कर्नाली रिवर भी कहा जाता है इसको. तो इम्पॉर्टेंट थिंग ये है कि इसकी इम्पॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी जिसके बारे में अभी करंट अफेयर्स या रिसेंटली जो डिस्कशन चल रहा है, सो इट इज द काली रिवर. तो काली रिवर ये जाके मर्ज कहाँ पे होती है? घाघरा के साथ. तो देखते फिर घाघरा क्या है. तो घाघरा और कर्नाली इज द पेरिनियल ट्रांसबाउंड्री रिवर ओरिजिनेट इन तिबेटियन प्लाटू नियर लेक मानसरोवर. तो लेक मानसरोवर मानस सरोवर जो है तो वहां पे ये ओरिजिनेट करती और फिर बाद में नेपाल से ये इंडिया में यूपी में एंटर करती है. सो इट कट्स थ्रू द हिमालय इन नेपाल एंड इट जॉइन शारदा रिवर एट ब्रह्मघाट इन इंडिया. सो ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है. ओके, सो इसकी ओवरऑल अगर आप लेंथ देखोगे तो 1080 किलोमीटर के आसपास है ये रिवर, अगर आप इसको लेंथ देखते हो तो. एंड इसके लोअर घाघरा इज ऑल्सो नोन एज द शरयू. इन रामायण में इसको शरयू बोला जाता है एंड इसका
घाघरा रिवर में अगर आप देखोगे तो इम्पोर्टेंट एक सिटी लोकेटेड है, दैट इज अयोध्या। ठीक है, तो ये एक इम्पोर्टेंट होगा कि घाघरा पे लोकेटेड है अयोध्या। सो द इम्पोर्टेंट पार्ट इज कि अभी ये बाद में कहा जाती है, मीन्स घाघरा ओरिजिनेट तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हमने देखा कि मानस सरोवर में ओरिजिनेट करती है। एंड अगेन मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग कि यूपीएससी अभी ट्राई करेगी इसके एग्जैक्ट सोर्सेस पूछे। ठीक है, जैसे लास्ट ईयर भी क्वेश्चन आया था तो मैपचा चुंगो ग्लेशियर इसका एग्जैक्ट ओरिजिन है लेक मानस सरोवर में ग्लेशियर्स में, तो वो एक आपको याद रखना पड़ेगा। फिर उसके बाद इसकी कंट्री चाइना नेपाल एंड इंडिया, ऐसे ये फ्लो होती है। ओके, सो नेक्स्ट इम्पोर्टेंट इसका पार्ट होगा कि यूपी में आने के बाद घाघरा जब इसको नॉर्थ से अगर हम देखेंगे या लेफ्ट हैंड ट्रिब्यूटरी वो मिलती है कौन सी, दैट इज जस्ट अवरी हमारे प्रीवियस वन, दैट इज काली रिवर। ओके, सो काली रिवर मिलने के बाद घाघरा एक्सटेंड करती है। एंड अगर आप देखोगे यहाँ पे तो घाघरा यूपी में एंटायरली फ्लो करके फिर बाद में बिहार में जाके इससे मर्ज होती है गंगा के साथ। ठीक है, तो गंगा इन बिटवीन इसको बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज मिलती है, लेफ्ट एंड राइट यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया है, सो प्लीज गो थ्रू दिस। ठीक है, तो इसको बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज मिलती है एंड बाद में ये जाके मर्ज होती है किसके साथ, गंगा के साथ। ठीक है, सो That is the important thing. And one more important thing about the Ghaghra is that is it is the largest tributary of Ganges by volume. ठीक है, तो ये बहुत ही important point है कि इस ये सबसे largest tributary है किसकी, गंगा की by volume, but ठीक है, not the longest one, because longest अगर आप देखोगे तो यमुना आएगी कि जो longest tributary है गंगा की, but by volume means water carrying capacity या water सबसे ज्यादा रिमूवल गंगा में कौन सी रिवर करती है, सो इट इज द घाघरा रिवर। सो जस्ट रिमेम्बर दैट, सो घाघरा ऑल्सो नोन एज द कर्नाली रिवर। ओके, सो नेक्स्ट न्यूज इज हीट स्वीप्स नॉर्थ इंडिया। सो जैसे हमने प्रीवियस लेक्चर्स में भी ये पार्ट कवर किया है कि नॉर्थ इंडिया में हीट वेव्स बहुत फ्लो हो रही है एंड इसका रीजन एसोसिएट किया कि हीट वॉज ड्यू टू द ड्राई नॉर्थ वेस्टर्ली विंड्स एंड प्रिवेलिंग ओवर द नॉर्थ वेस्ट एंड सेंट्रल इंडिया। सो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस होगा या नॉर्थ वेस्टर्ली विंड से इसका रीजन एसोसिएट किया या कॉजेस एसोसिएट किया, बट सीवियर हीट आईएमडी ने डिक्लेयर किया कि सीवियर हीट वेव कंडीशन आ रही है बिकॉज चूरू राजस्थान में 47 डिग्री सेल्सियस, इवन दो इन अलाहाबाद मीन प्रयागराज यूपी में 46 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर गया, तो इसलिए यहाँ पे क्या है कि सीवियर हीट वेव कंडीशन प्रोवाइड किया। सो हीट वेव अगर आप देखोगे तो एग्जैक्टली डब्ल्यूएमओ किसको हीट वेव कंडीशन बोलता है, मतलब उसकी डेफिनेशन क्या है। So if 5 and 5 plus consecutive days during which the daily maximum temperature exceeds the average maximum temperature by 5 degrees Celsius. So if 5 degrees Celsius average, अगर आपका temperature for example 40 degrees Celsius है, कोई month का, May month का, वो area का temperature 40 degrees Celsius है, average temperature means last कुछ year का temperature collect किया है, but उससे 5 degree ज्यादा means 45 degrees Celsius temperature consecutively 5 दिन के लिए है या more than 5 days के लिए है, तो फिर वो एरिया क्या होगा, हीट वेव कहा जाएगा, वो एरिया में हीट वेव्स आई ऐसे। ठीक है, एंड अदर एक कंडीशन होती है कि मोर देन 5 नहीं है बट टेम्परेचर अगर 45 डिग्री सेल्सियस क्रॉस कर रहा है एंड कंसेक्यूटिवली फॉर द 2 डेज, कि 45 डिग्री सेल्सियस कंसेक्यूटिवली फॉर द 2 डेज कोई भी रीजन होगा फिर वो, तो वहां पे हम बोल सकते हैं कि हीट वेव्स आ रही है। सो दैट्स व्हाई हम अगर ये मैप में अगर देखेंगे तो रेड जोन जिसने आपको ये मैप में दिख रहे मई 25 एंड मई 26, तो देखो नॉर्थ ईस्ट के कुछ रीजन्स में 45 डिग्री क्रॉस नहीं हुआ है, बट स्टिल जो फर्स्ट डेफिनेशन हमने देखा है कि 5 दिन के लिए एवरेज 5 डिग्री से ज्यादा अगर टेम्परेचर जाता है तो हम उसको रेड जोन्स या फिर सीवियर कंडीशन यहाँ पे बोल सकते हैं। ठीक है, सो थोड़ा और भी देखते हैं कि जैसे भुवनेश्वर में येल्लो वार्निंग ऐसे कुछ रिलीज किया था, येल्लो वार्निंग दिया गया था एंड जनरली ये हीट वेव्स कब आती है, कौन से मंथ में आती है, सो इट इज बिटवीन द मार्च एंड जून। ठीक है, मार्च अप्रैल मई एंड जून, एंड कभी कभी एक्सेप्शनली ये एक्सटेंड भी हो सकती है रेयरली टिल द जुलाई आल्सो। ओके, सो ये भी कुछ ओडिशा में भी येल्लो वार्निंग दिया गया था, तो देखते हैं। देखो ओडिशा में आपको यहाँ पे येल्लो वार्निंग दिख रहा है, तो ये येल्लो वगैरह येल्लो रीजन या फिर ये डिफरेंट कलर्स क्या शो करते हैं, सो जहाँ पे ग्रीन कलर है सो वहाँ पे नॉट नीडेड मीन्स नॉर्मल कंडीशन होंगी, कंफर्टेबल टेम्परेचर है। जब येल्लो जाता है तो अवॉइड हीट एक्सपोजर एंड हीट टॉलरेट फॉर जनरल पब्लिक हो सकता है, मतलब तो येल्लो मीन्स अवॉइड हीट एक्सपोजर ऐसे कहा जाएगा। देन लाइकलीहुड ऑफ हीट इलनेस, जहाँ पे डार्क थोड़ा सा येलोइश पार्ट होगा, दैट कीप कूल स्टे हाइड्रेटेड एक्सेट्रा, एंड रेड रीजन मीन्स एक्सट्रीम कंडीशंस होगी, एक्सट्रीम केयर रिक्वायर्ड, वेरी हाई लाइकलीहुड हीट स्ट्रोक। ठीक है, तो हीट स्ट्रोक आने के चांसेस बहुत होते हैं। तो ऐसे अगर आप देखोगे तो हरियाणा, राजस्थान,
सम पार्ट ऑफ द एमपी महाराष्ट्र ऐसे कुछ डिक्लेयर किया एंड नॉर्थ ईस्ट के कुछ पार्ट है, ठीक है, तो ये आते हैं रेड जोन, इनको डिक्लेयर किया, मीन्स यहाँ पे हीट वेव बहुत ज्यादा थी, तो हीट वेव इज ऑल्सो कॉल्ड एज अ साइलेंट किलर, ठीक है, जस्ट रिमेंबर दैट, इसको साइलेंट किलर भी या साइलेंट डिजास्टर भी बोल सकते हैं, इसको साइलेंट डिजास्टर, ओके। सो द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट की इसके वजह से डेथ होती है केस डेफिनेटली होती है, बिकॉज आप कुछ डेटा देखो स्टैटिस्टिक्स देखोगे तो 2000 टू 2015 देखो इंक्रीजिंग लेवल पे ही क्या है डेथ्स हो रही है ड्यू टू दीज हीट वेव्स, और रिसेंट कुछ डेटा देखोगे तो 18 में अगर देखोगे तो 25 डेथ हुई थी, 17 में 384 थी, देन 19 में अभी तक मतलब लास्ट ईयर जून तक अगर देखा जाए तो 94 डेथ्स थी, एंड इवन इन 16 एंड 15 में तो सबसे ज्यादा दिख रहे हमको यहाँ पे 2040 ऐसे कुछ डेथ्स हुए बिकॉज ऑफ द हीट वेव, ठीक है। सो वर्स्ट हीट में अगर देखोगे तो हरियाणा, राजस्थान, विदर्भ, मराठवाड़ा, देन दिल्ली, मीन्स मोस्टली तो कन्फाइंड यहाँ पे नॉर्दर्न प्लेन्स है हमारे कि जहाँ पे सबसे ज्यादा हीट वेव के थ्रू हिट होता है, मीन्स यहाँ पे अफेक्टिंग होता है, वर्स्ट अफेक्टिंग होता है, ओके। सो दीज आर द सम इम्पोर्टेंट फैक्टर्स रिलेटेड टू द हीट वेव्स, ओके। सो इसकी रिस्क कम किया जा सकता है इफ मेंस पे कोई क्वेश्चन आता है, सो यस डेफिनेटली गो थ्रू दिस अर्ली वार्निंग सिस्टम, मेडिकल अपग्रेडेशन या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स, पब्लिक अवेयरनेस होगा, कम्युनिटी आउटरीच होगा, देन एसेस इन द इंपैक्ट्स होंगे, तो ये सब मेंस पर्सपेक्टिव से, सो प्लीज गो थ्रू दिस। एक्चुअली आई एम गोइंग टू प्रोवाइड दिस पीडीएफ ऑन अवर टेलीग्राम चैनल, सो यू कैन रीड फ्रॉम देयर, ओके। सो उसके डूज एंड डोंट्स भी आपको खुद को पढ़ना है वहां से, ओके। सो नेक्स्ट इज द वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के साथ इसको एसोसिएट किया है, सो वेस्टर्न डिस्टर्ब इज इन एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल स्टॉर्म ओरिजिनेट इन द मेडिटेरेनियन रीजन दैट ब्रिंग्स सडन विंटर रेन एंड नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट ऑफ द इंडियन सबकॉन्टिनेंट। तो जनरली देखो आप जब तक मतलब जितना भी आप वेस्टर्न डिस्टर्बेंस रिलेवेंट पढ़ते हो तो आपको एक दिखेगा कि ये जनरली विंटर में होते हैं, ठीक है, तो ये याद रखना आपको विंटर में होते हैं, एंड इनके इम्पैक्ट की वजह से कभी कभी यहाँ पे वेस्टर्न डिस्टर्बेंस मीन्स रेनफॉल क्रिएट होता है या फिर रेनफॉल एक्टिविटी होती है नॉर्थ वेस्ट ऑफ इंडिया में, पंजाब एक्सेट्रा रीजन में, तो ये इसको कैरी करने का काम STWJ करते हैं, मीन्स सब ट्रॉपिकल वेस्टर्ली जेट जो कि हायर अल्टीट्यूड पे फ्लो होते हैं, एंड जनरली ये ड्राई भी हो सकते हैं, तो ड्राई हो गए तो यहाँ पे हीट सॉरी यहाँ पे जो विंटर कंडीशन हार्श हो सकती है या फिर टेम्परेचर ड्रास्टिकली ड्रॉप डाउन हो सकता है विंटर में, एंड इसमें अगर फॉर एग्जाम्पल मेडिटेरेनियन सी, ब्लैक सी एंड कैस्पियन सी से अगर ये मॉइस्चर सफिशियंटली कलेक्ट करते हैं, एंड फिर यहाँ पे ओरोग्राफिक इफेक्ट की वजह से मीन शिवालिक में या फिर एंटायर हिमालय में जो ओरोग्राफिक इफेक्ट बनेगा यहाँ पे, तो तब यहाँ पे विंटर में रेनफॉल भी पॉसिबल होता है जो कि पंजाब, हरियाणा, नॉर्थ ऑफ राजस्थान, तो इनके रबी क्रॉप्स के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है, ठीक है। सो दैट इज अबाउट द वेस्टर्न डिस्टर्बेंस और वी कैन से द STWJ, बट ये जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस या STWJ का प्रेजेंस वी कैन से द मार्च अप्रैल मई तक भी अगर रहता है तो फिर ये हीट वेव्स भी हार्श कर सकते हैं, सो दैट इज द एग्जैक्टली रीजन कि हीट वेव्स इस साल इसलिए ज्यादा हमको दिख रहे हैं या उसके इम्पैक्ट ज्यादा दिख रहे हैं बिकॉज इसका प्रेजेंस यहाँ पे अभी तक है, तो इसलिए यहाँ पे टेम्परेचर थोड़ा सा कंपैरेटिवली ज्यादा दिख रहा है, ठीक है। सो नेक्स्ट न्यूज इज मोर एरिया अंडर द कॉटन क्रॉप्स दिस सीजन, सो जनरल नॉर्मल न्यूज है कि खरीफ सीजन सोइंग इन पंजाब एंड हरियाणा में थोड़ा सा यहाँ पे ज्यादा दिख रहा है, सो एग्रीकल्चर पर्सपेक्टिव से यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, सो अगर आप पंजाब हरियाणा में देखोगे तो मोस्टली 95% बीटी कॉटन लिया जाता है एंड ओनली 5% जनरली ट्रेडिशनल वराइटीज यहाँ पे कॉटन की ग्रो किया जाता है। सो कुछ यहाँ पे मेजर एरियाज है इवन दो न्यूज ऐसे थी बट एग्रीकल्चर पर्सपेक्टिव से आपको पता होना चाहिए कि कौन से क्रॉप का हाईएस्ट प्रोडक्शन कौन से स्टेट में है। सो देखो गुजरात ऑलवेज लीडिंग पे है अबाउट द कॉटन प्रोडक्शन एंड सेकंड आता है महाराष्ट्र, फिर तेलंगाना आता है एंड देन कर्नाटक इज देयर, ओके। सो ये कुछ एरियाज हैं कि जहाँ पे हाईएस्ट कॉटन प्रोडक्शन है। सो अगर एरिया वाइज एंड प्रोडक्टिविटी देखोगे आप तो 18 का अगर 18-19 का अगर आप डेटा देखोगे तो एरिया देखो इंडिया का 12,200 ऑलमोस्ट हेक्टर्स पे अगर यहाँ पे दिख रहा है बट स्टिल प्रोडक्शन हमारा बहुत ही कम है 441 के आसपास है, बट वही ऑन अदर हैंड्स अगर आप देखोगे चाइना तो ओनली एरिया उनका बहुत ही कम अंडर कल्टिवेशन है फॉर द कॉटन कल्टिवेशन बट प्रोडक्शन यील्ड ये बहुत ही ज्यादा है, ठीक है। तो ये कुछ डेटाज आपको चेक करने चाहिए। देन प्रोडक्शन वाइज अगर आप देखोगे तो ऑलमोस्ट 18-19 में अगर आप देखोगे तो 5.45% था एंड वी आर सेकेंड ऑन द कॉटन कल्टिवेशन बट स्टिल हमारा एरिया बहुत ज्यादा अंडर कल्टिवेशन है, सो दैट्स वाई हमारा प्रोडक्शन थोड़ा एटलीस्ट सेकंड लेवल पे सेकंड इस पे रैंक पे आएगा। सो आफ्टर चाइना वी आर द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ द कॉटन, ओके। सो कंजम्पशन में भी हमारा ज्यादा है, आफ्टर चाइना सेकंड नंबर पे आता है। देन एक्सपोर्ट्स में अगर हम देखेंगे तो एक्सपोर्ट भी अच्छा खासा है इंडिया का, तो 0.8 के आसपास एस्टिमेटेड है,
वो आपको देखना है। बस यहाँ पे कुछ नंबर्स चेंज हो गए बिकॉज 17-18 में हम सेकंड पे थे, बट अभी 18-19 के डेटा जो भी हो गया तो आपको इंडिया एयरबुक में आपको रेफर करना है। ओके, सो नेक्स्ट न्यूज इज द विथ वीट हार्वेस्ट ओवर द पंजाब रजिस्टर स्पाइक इन स्टबल बर्निंग। सो जैसे कि अभी वीट हार्वेस्ट का टाइम आ गया, या फिर हम बोल सकते हैं कि स्टबल बर्निंग का यही टाइम होता है जनरली, तो एक के विंटर में होता है या रबी क्रॉप्स अभी निकलने लग जाते हैं, तो उसका जो टाइम है तो देखो ऑलमोस्ट बर्निंग ऑफ वीट स्टॉक कैन कॉज अ डिसीज सच एज अ प्रॉब्लम इन ब्रीदिंग, लंग्स एक्सेट्रा, सो कुड अफेक्ट द रिकवरी ऑफ द पेशेंट सफरिंग फ्रॉम COVID-19। ठीक है, तो ये एक कंसर्न है कि अभी तक तो ठीक था कि पोल्यूशन से इफेक्ट हो रहे थे दिल्ली एक्सेट्रा एरियाज पे, बट अभी COVID-19 ऑलरेडी रेस्पिरेटरी सिस्टम पे प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं, तो वो COVID-19 के पेशेंट्स को रिकवर होने के लिए ब्रीदिंग एंड लंग्स में अगर ये सिमिलर पोल्यूशन भी अफेक्ट करता है तो ये दोनों इम्पैक्ट की वजह से उनकी रिकवरी होना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। ठीक है, सो वॉट इज द एग्जैक्टली स्टबल बर्निंग के इशूज, मतलब सबसे चीपर वे होता है कि जब ये क्रॉप सोन हो जाता है तो उसके बाद इसका बर्निंग किया जाता है। सो एग्जैक्टली इट इज द वेरी मोस्ट इकोनॉमिक सोल्यूशन फॉर द फार्मर्स टू प्रिपेयर देयर फील्ड्स एंड फॉर द नेक्स्ट क्रॉप। सो नेक्स्ट क्रॉप ग्रो करने के लिए इनको बर्न करना पड़ता है एंड सो दैट ये नेक्स्ट क्रॉप यहाँ पे ग्रो कर सकते हैं। सो इसको अर्लियर अटेम्प्ट्स टू स्टॉप स्टबल बर्निंग ऐसे बहुत अटेम्प्ट्स किया है विद डिफरेंट गवर्नमेंट्स। सो इसका भी रिसेंटली करंट एक इंपॉर्टेंट न्यू ये बोल सकते हैं हम मेथड एक बोल सकते हैं, दैट इज द हैप्पी सीडर। सो इट इज द वन ऑफ द मशीन दैट द गवर्नमेंट हैज बीन पुशिंग एज अ सोल्यूशन टू द स्टबल बर्निंग। इट कैन अटैच टू अ ट्रैक्टर एंड कैन सो द वीट विद द पैडी स्टबल स्टिल स्टैंडिंग इन द फील्ड। सो ये पैडी स्टबल जो होगा तो वैसे ही फील्ड में रखा जाएगा एंड उसके जो प्रॉपर लाइंस हो गए, जो भी इन बिटवीन लाइंस हो गए प्रीवियस क्रॉप के, तो वहां पे एक नेक्स्ट क्रॉप ग्रो किया जाएगा। ठीक है, सो दैट क्या है कि इसका प्रॉपर जैसे इसका डिग्रेडेशन हो जाएगा तो तब, या फिर इसका प्रॉपर इवेपोरेशन हो जाता है, जो भी यहाँ पे मॉइस्चर होगा वो क्रॉप में अगर वो इवेपोरेट हो जाता है मॉइस्चर, जितना मॉइस्चर वहां पे इवेपोरेट हो गया तो उतना स्मोक रिलीज कम होगा। ओके, सो इसको एटलीस्ट 90 डेज तक, या एक्सपेक्टेड होता है कि 70-90 डेज अगर आप रखते हो तो प्रॉपर इसका मॉइस्चर लूज हो जाता है। सो दैट एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा कि हैप्पी सीडर एक बेस्ट टेक्नोलॉजी मानी जाती है। एंड अनदर एक मशीन है कि स्ट्रॉ चॉपर, इट इज यूज्ड टू कट द स्टैंडिंग स्टबल इनटू द स्मॉल पीसेस एंड इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड इट ऑन द फील्ड। सो दिस कैन एक्ट एज अ मल्च फॉर द सब्सिक्वेंट क्रॉप्स। तो मल्च मीन्स क्या होता है कि नॉर्मल एक जैसे आप पॉलीथीन से कुछ मल्चिंग करते हो कि जहाँ पे वाटर स्कार्सिटी रीजन होते हैं, सो दैट इवेपोरेशन कम होता है कि जो भी आप क्रॉप फील्ड में वाटर प्रोवाइड करने वाले हो तो उसका इवेपोरेशन कम होता है बिकॉज वहां पे उसको कवर्ड मिलता है, नेचुरल कवर मिल जाता है। सो ये बेस्ट हो सकता है एक ऑप्शन। एंड उसके बाद इवन दो टू अदर सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टिव टू द गवर्नमेंट आर टू कलेक्ट स्टबल एंड गिव मशीन फ्री ऑफ कॉस्ट टू द स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स। तो ऐसे कुछ थ्री वेज है इंपॉर्टेंट कि जो ओवरऑल क्रॉप बर्निंग के इश्यूज कम कर सकते हैं या स्टबल बर्निंग के इश्यूज कम कर सकते हैं। सो इसके बहुत ही एडवर्स इंपैक्ट है, सो दैट इज द ग्लोबल वार्मिंग हो सकता है, इमिशन ऑफ द ग्रीन हाउस गैसेस होता है इसके थ्रू, एंड रिलीज ऑफ सूट पार्टिकल्स कॉजिंग स्मॉग, ये तो सबसे बड़ा इशू है दिल्ली में। दिल्ली में जो दिल्ली एंड इवन दो इन हरियाणा, यहाँ पे सबसे ज्यादा पोल्यूशन होने के रीजन अगर देखे जाए तो इट इज बिकॉज ऑफ द स्टबल बर्निंग। ओके, सो ये कम करना बहुत ही जरूरी है। सो हेल्थ हजार्ड्स टू द ह्यूमन एनिमल्स एंड बर्ड्स, लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी, लॉस ऑफ कार्बन, सो ये सम ऑफ द इसके रीजंस है इसके, या फिर इम्पैक्ट है, या ये हमको कम करना बहुत ही जरूरी है। ठीक है, सो उसके ये कुछ हैप्पी सीडर वगैरह आप यहाँ पे ऑप्शन दे सकते हो। सो वॉट इज हैप्पी सीडर? अ सीडिंग इम्प्लीमेंट दैट सोस विदाउट द नीड ऑफ रिमूव पैडी स्टबल फ्रॉम द फील्ड, so which is the previous crop, so work best with the stalk spreader and attached to the combine harvester, then evenly spread the paddy residue. Okay, so ye important hoga. So exactly kya hai ki residue decompose providing nitrogen, carbon, then nutrients, improving soil health. So agar hum similarly wahan pe rakhte hain, agar ye jo stubble wahan se nikalne wala hai to usko hum wahan pe rakhenge, so it will retain the moisture and save farmers one round of watering, crop growing longer roots and making them stronger in facing weather hazards. Okay, so ये beneficial होगा, but इसका proper awareness वहाँ पे farmers को देना चाहिए कि short term हम economic benefits देखने से अच्छा है कि long term जो हमारे benefits वहाँ पे होने वाले environmental benefits हो गए या economic benefit हो गए तो वो देखना बहुत जरूरी है, but generally farmers are not accepting this method because वो थोड़ा सा costly जाता है, so that's why जनरली वो एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे। सो व्हाट गवर्नमेंट कैन डू, सो इंक्रीज सब्सिडी टू हैप्पी सीडर्स, स्ट्रॉ स्प्रेडर्स,
by these, make them available through the various bodies. So promote startups that hire out the happy seeders to farmers. So multiple methods hum yahan pe apply kar sakte. Okay. So next news is that is the Bengal Odisha gate promised 1,500 crore. So relief of the 1,000 crore and 500 crore to the West Bengal and Odisha respectively. Okay. So this 1,000 crore West Bengal ko milne wale the and 500 Odisha ko for the cyclone to tackle with the damages of the happened by the cyclone Amphan. So already हमने cyclone Amphan के बारे में last cyclone मतलब हमने जो lecture upload किया था May 2020 part 3 का, तो उसमें हमने detail में देखा है Amphan cyclone, तो please refer that. Okay, so it is the just normal news about the Amphan cyclone. Okay, so next news is that is Puntius sanctus. Okay, so why it is in news? So a new species of small freshwater fish on the family of Saprinidae has been discovered. तो ये तामिलनाडु में कुछ ऐसे species are discovered हुए and it is the fresh water. तो बस इतना ही important होगा कि fresh water एक species है, fish species है, तो वो find out हुआ है and ये important होगा कि it is used for both food and as well as aquarium draw. तो maybe ये point of view से यहाँ पे question पूछा जा सकता है. It is generally short news. तो Puntius sanctus, तो ये newly found fish species है. Okay. And a silver fish from Vellankanni. ठीक है, तो silver fish भी कहा जाता है इसको. Okay, so next is news is invasive mussel is मतलब यहाँ पे जो native invasive mussel mussels native to the south and यहाँ पे जो south and central America coast है, तो वहां से ये invasive means क्या होता है कि जहाँ पे वो species naturally present नहीं होती है, but उसका क्या है कि वहां पे प्रेजेंस हो जाता है ड्यू टू डिफरेंट एक्टिविटीज, ह्यूमन एक्टिविटीज होगा या फिर नेचुरल एक्टिविटीज की वजह से, और वहां पे वो डोमिनेट करने लग जाते हैं, उसके डोमिनेशन की वजह से वहां पे जो इकोसिस्टम है तो वहां पे इंपैक्ट होने लगता है. सो दैट इन्वेसिव मसल इज स्प्रेडिंग रैपिडली इन द केरला बैक वाटर. ठीक है, तो केरला के बैक वाटर पे इसका इम्पैक्ट बहुत हो रहा है. सो वो देखते क्या है. सो इट इज द इन्वेसिव मसल नेटिव टू द साउथ एंड सेंट्रल अमेरिका कोस्ट. तो ये साउथ एंड सेंट्रल अमेरिका से नेटिव है, बट हमारे यहाँ पे इन्वेजन हुआ है बिकॉज ऑफ द ओकी साइक्लोन. तो ओकी साइक्लोन जब आया था विच स्टक इन द 2017, तो उसके बाद इसका पॉपुलेशन इंक्रीज हुआ है. द चारू मसल दैट इज मिटेला स्टिगेटा इज स्प्रेडिंग क्विकली इन द बैकवाटर्स ऑफ द केरला. ठीक है, तो यहाँ पे कुछ एरियाज में अस्थमुड़ी लेक में भी इसका बहुत ज्यादा इम्पैक्ट दिख रहा है. डिफरेंट यहाँ पे वेमनाड होगा, पोनानी, ऐसे कुछ बैकवाटर से, तो यहाँ पे इसके इम्पैक्ट हो रहे हैं. ओके, सो अस्थमुड़ी इसमें से वर्स्ट हिटेड है एंड विद द पॉपुलेशन ऑफ ऑलमोस्ट 11,000 पर स्क्वायर मीटर ऐसे कुछ दिया है यहाँ पे. एंड इट हैज रिप्लेस द एशियन ग्रीन मसल एंड द एडिबल ऑयस्टर मैगेलेना प्लिनिएटा नोन लोकली एज द मुरिंगा. ठीक है, तो इनके पॉपुलेशन पे यहाँ पे इम्पैक्ट हुआ है. ठीक है, बिकॉज इनकी इकोनॉमी इन पे डिपेंड थी या फिर उसका प्रोडक्शन एडिबल ऑयस्टर मैगेलेना का ये प्रोडक्शन करते थे यानी इसको प्रॉपर सेल करते थे, बट इन्वेसिव स्पीसीज का पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से यहाँ पे जो उनकी ऑलरेडी नेटिव स्पीसीज है लाइक एशियन ग्रीन मसल एंड एडिबल ऑयस्टर, तो इनका पॉपुलेशन यहाँ पे डिक्रीज हुआ है. ओके, सो इम्पॉर्टेंट ये इसमें कंसर्न क्या है कि चारू मसल इज एल्बोइंग आउट अदर द मसल एंड क्लैम स्पीसीज, सो इट इज अफेक्टिंग ऑन दैट स्पीसीज. So it is the threatening to the livelihood of fishermen and engaged in the molluscan fisheries. ठीक है, so ये ऐसे कुछ impact यहाँ पे हो रहे, तो उनका production कम हो रहा है. And though this smaller mussel is edible, the overall economic loss and impact on the biodiversity is much bigger. Okay. So ये एक important है कि marine stewardship council में registered है, that is Asthamudi lake, the short neck clam fisheries यहाँ पे जो affect हुई है because of these invasive species. ठीक है, सो इन द अस्थमुड़ी लेक हैड ऑब्टेन्ड द इको लेबल फ्रॉम द मरीन स्टीवर्डशिप काउंसिल. अबाउट 3,000 पीपल आर डिपेंडेंट ऑन दिस फिशरी देयर. ठीक है, सो यहाँ पे जो इम्पैक्ट हुआ है बिकॉज ऑफ दिस मसल, ठीक है, तो वो शॉर्ट नेक क्लैम फिशरीज पे इम्पैक्ट इसका हुआ है इन द अस्थमुड़ी लेक. तो इसको इको लेबल मिला है किसका, मरीन स्टीवर्डशिप काउंसिल का. तो एग्जैक्टली ये मरीन स्टीवर्डशिप काउंसिल क्या है कि इंडिपेंडेंट नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है विच सेट्स द स्टैंडर्ड और सस्टेनेबल फिशिंग. ठीक है, तो इसके बारे में थोड़ा सा आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए. तो वो सस्टेनेबल फिशिंग को प्रमोट करते हैं या फिर वर्ल्ड में जो भी सी फूड प्रोडक्ट्स होते हैं तो उनके ब्लू एमएससी इको लेबल ओनली इफ दैट सी फूड कैन बी ट्रैक्ड एंड बैक थ्रू द सप्लाई चेन टू द फिशरी दैट हैज बीन
सर्टिफाइड अगेंस्ट द एमएससी, तो इनकी वजह से क्या है कि वहां पे प्रॉपर रॉयल्टीज मिल सकती है, लाइसेंसिंग हो सकता है या फिशरिंग सर्टिफिकेट मिलता है एंड कॉन्ट्रीब्यूट टू द हेल्थ ऑफ द वर्ल्ड्स ओशन बाय रिकॉग्नाइजिंग एंड रिवार्डिंग द सस्टेनेबल फिशरिंग प्रैक्टिसेस. सो इन्फ्लुएंस द चॉइस ऑफ पीपल मेक व्हेन बाय सी फूड सो एंड वर्किंग with the partners to transform the seafood markets to a sustainable basis. Okay. So another organization in this similar like Marine Stewardship Council ke jaisi aur ek organization that is Aquaculture Stewardship Council promotes and certificates the sustainable aquaculture. Okay. So ye kuch iske bare mein aapko information lena chahiye. Okay. So that is the Marine Stewardship Council. Iske aur bhi information yahan pe provide ki hai. So please go through this PDF. Okay. So the next news is about the World Dugong Day. That is May 28th and ये important होगा, ठीक है, May 28th World Dugong Day. So dugong के बारे में information I think हमने previous lectures में cover किया, because it is very important in Gulf of Mannar etc. region. India में Gulf of Mannar है या फिर अंडमान निकोबार के कुछ parts है, then Gulf of Kutch है, तो यहाँ पे इसका presence आपको मिलेगा, ठीक है. Then उसके बाद इसको protection भी India ने provide किया under the Wildlife Protection Act 1972 Schedule 1 में आता है. Then IUCN में अगर इसका देखा जाए तो लिस्टिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, दैट इज वल्नरेबल. ये इस पे बहुत बार क्वेश्चन आता है, IUCN में इसका वल्नरेबल ऐसा लिस्टिंग है. सो डुगोंग आर मैमल विच मींस दे गिव बर्थ टू लिव द यंग एंड द प्रोड्यूस मिल्क एंड नर्स देम. ओके, सो वंस द फीमेल इज प्रेग्नेंट शी विल कैरी अनबोर्न बेबी कॉल्ड फोइटस 12 टू 14 मंथ्स बिफोर गिवन द बर्थ एंड फीमेल डुगोंग गिवन बर्थ अंडर वाटर टू सिंगल काफ एट 3 एंड 7 इंटरवल्स एक्सेट्रा. So dugong graze on sea grasses. So ye sea grasses pe depend hote mostly, especially young shoots and roots in the shallow coastal water. So they can consume up to 40 kilograms of sea grass in a day. So ye bahut achhi baat hai, because yahan pe jitna grass ki kam hoga to utna eutrophication jaisi conditions yahan pe kam ho sakti hai, theek hai. So it is very important to regulate overall eutrophication like condition in these regions. Okay, so sea grass in Odisha, Chilka Lake is a proper habitat for dugong. So ye Chilka Lake bhi ek important hai, yahan pe bhi uska presence hai, to wo aapko yaad rakhna hai. Means overall entire coast pe dikh raha hai, but still Gulf of Kutch hoga ya Gulf of Mannar hai, even though Odisha ke kuch areas hai, to yahan pe iska major existence hai, theek hai. So ye some of the dugong day related kuch information thi, and even though ye bhi ek important hai, वैसे तो हमने ये कुछ जनवरी के लेक्चर में कवर किया है, दैट इज कंजर्वेशन ऑफ माइग्रेटरी स्पीसीज, जो कि 13th कॉन्फ्रेंस ऑफ सीओपी सीएमएस कंजर्वेशन ऑफ माइग्रेटरी स्पीसीज वाज होस्टेड बाय द इंडिया इन फरवरी 2020 एट गांधीनगर इन गुजरात. तो इसका डिटेल हमने पूरा कवर किया ऑलरेडी, एक जैन या फेब के कुछ वीडियोज में आपको मिल जाएगा, सो यू कैन वॉच ओवर देयर. सो इसमें देखो डुगोंग 2008 में उसका भी कंजर्वेशन किया गया एज अ माइग्रेटरी स्पीसीज. तो डुगोंग ये लिस्ट में इंक्लूडेड है, तो यस है, डुगोंग इंक्लूडेड है कंजर्वेशन ऑफ माइग्रेटरी स्पीसीज में. तो अभी रिसेंटली हमने एलिफेंट भी उसमें इंक्लूड किया है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड भी हम इसमें इंक्लूड किया है. तो ऐसे कुछ उसकी लिस्ट जो है तो वो आपको शायद देखना चाहिए. ओके, सो टुडे वी कवर्ड मल्टीपल न्यूज फ्रॉम द 24th ऑफ मे टू द 31st ऑफ द मे. सो प्लीज सब्सक्राइब टू द दिस सिंप्लीफायर्स चैनल सो दैट यू कैन गेट नेक्स्ट वीडियो अपडेट्स. ओके, सो इन नेक्स्ट वीडियोज वी आर गोइंग टू कवर लोकस्ट रिलेटेड, हम एक अलग से एक वीडियो वहां पे पोस्ट करने वाले, डिटेल में प्री एंड मेंस पर्सपेक्टिव होगा वो. एंड उसके बाद अगर हम देखा जाए तो जो भी अभी हमने डिस्कस किया कि जैसे काला पानी का एक इशू है, तो वो हम इन डिटेल वहां पे पोस्ट करेंगे. एंड सम ऑफ द और भी न्यूज होगी कि वहां पे कवर किया जाएगा इन सम सिंगल वीडियोज. ओके, कि जो जिनके टॉपिक डिटेल में. एंड आप ये सेम पीडीएफ, ये पीपीटी जो है हर एक लेक्चर की, फ्रॉम जून 2019 से हमने पूरा एनवायरनमेंट द हिंदू न्यूज कवरेज एंटायरली आपको प्रोवाइड किया है टेलीग्राम सिंप्लीफाई आईएएस चैनल पे. ओके, सो यू कैन डाउनलोड दोस पीपीटी फ्रॉम दी सिंप्लीफाई आईएएस चैनल. ओके, सो थैंक यू.